ओए नीचे जा, ओए नीचे जा यार, क्या हो गया तुझे? नहीं तो रोला बात है। क्या बात है यार, माशाल्लाह बहुत ज़्यादा। तुमने दस के मज़ा कितना है ले हुण मेरे पैसे पूरे। एक दिन जिस दिन मेहंदी दे दिन पहले जो मज़ा मतलब आया सी ना, यानी कि वो फंक्शन वो मज़ा आया, अज मज़ा आया इस पॉइंट का। जो सी व्यू कोई चक्कर नहीं है, पॉइंट है। चलो हम भी जा रहे हैं फिर। हाँ आप लोग जाओ, मारे गाड़ी में वेट करो आप। हाँ जी चलो नीचे। ये लो होर भी रोटी दे पीस पूस है। मानो बाकी एक मिनट रुक तेज जाना आ रही है। मेरा बाकी आओ बेटा, इधर आओ। बाकी वो फेंकते जाना वो बच्चे। मेरा बाकी आओ ना, बाकी फिनिश होगी ये ले आप ये फेंक। वाह देखा, दूर करके छोटा नहीं मेरे हैं जा, उधर जाना अपने सामने जाना है। फिनिश होगी नहीं, टिश्यू पेपर की तरफ देखिए यार। कोई बात नहीं, रोटी मंगा ली वहाँ से तुम मंगवा लो, कोई गल नहीं रोटी। चलिए मानो, आपको मज़ा आ रहा है? इट्स ब्यूटीफुल है ना, दूर तक यार कितना खूबसूरत नज़ारा है यार, क्या बात। सॉरी सर पापा ये डक्स नहीं है। क्या नीचे से डक डक के बैठे। नो पापा नहीं डक नहीं है ये, हाँ मतलब आहो मतलब समुंदर दियां हैं चीज़ें। पिजन पिंजन पिजन है पिजन। पिजन नहीं है यार, पिजन नहीं है ये, मतलब सी की ये इसको क्या ये कहते डक हैं? की तरह ही लग रही है फिलहाल। ये वो फ्लाई करते हैं। क्या बात, सुभान अल्लाह। लो जी कितना खूबसूरत नज़ारा है। ना फ्लाई करते हैं ये दूर तक दिखना था। पता की गल जमील, इत्थे इन्हां चीज़ां दे पैसे ने। नो बेटा हाजिक बुरी बात। चलिए हो गया मसरीन के घर ना